हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर एम.आर. चौहान, फिजियोथेरापिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। एक एडजस्टमेंट करूँगा, तो देखिए हम कैसे करते हैं। और लोअर बैक तीनों की हम आज कायरोप्रैक्टिक अलाइनमेंट एडजस्टमेंट कर रहे हैं। सांस लो, छोड़ दो, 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 सांस लो, छोड़ दो। हेलो फ्रेंड्स, आपने जो वीडियो देखा, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर लें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। आपको भी नए नए वीडियो बनेंगे तो आप तक पहुँचाएंगे और आप देखेंगे और आपका फायदा होगा।